दोस्तों स्वागत है आपका सिंह ऑटो जोन के फ्रेश एपिसोड में। आज का वीडियो बड़ा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि बिल्कुल ताजा अपडेट ये है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सभी ऑल ओवर इंडिया जितनी भी आरटीओ ऑफिस सब में एक ईमेल भेजी है, नोटिफिकेशन भेजा है कि 1 अप्रैल 2019 यानी कि 1 अप्रैल 2019 के बाद जितने भी टू व्हीलर, स्कूटर्स, मोपेड, ऑटो रिक्शा थे उन पर टोटली बैन लगाया जा रहा है। क्या आपके पास भी आप भी ऐसा ही कोई टू स्ट्रोक इंजन व्हीकल यूज कर रहे हो, उसका क्या होगा? तो बिल्कुल इसका आंसर आपको इस वीडियो में मिलेगा। इस वीडियो के साथ बने रहिए, चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को भी दबाइए। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अभी हाल में एक अपडेट निकल कर आया है कि अभी ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने बिल्कुल जितने भी ऑल ओवर इंडिया जितने आरटीओ ऑफिस है उन सबको एक मेल भेजी है, नोटिफिकेशन भेजा है, जिसमें यह कहा गया कि 1 अप्रैल 2019 से जितने भी टू स्ट्रोक इंजन वाले प्रोडक्ट थे, चाहे वो बाइक हो, चाहे स्कूटर थे या जितने ऑटो रिक्शास थे, उन सब पर टोटली बैन लगा दिया जाए। बात कर लेते हैं इनमें कौन कौन सी जनरली बाइक स्कूटर आते हैं। उसमें सबसे पहले है जो हमारा फेवरेट रहा है, जो बिल्कुल सबका, जिसमें है यामा का RX100, RX135, RX2, कनाटिक होंडा जो पुराने वाला बिल्कुल फर्स्ट जो मॉडल था इनका। उसके बाद कावासाकी बजाज का एक इंड्यूरा मार्केट में लॉन्च हुआ था। उसके बाद बजाज चेतक, सुजुकी का शोगन, वो बिल्कुल जिसकी सिर्फ अपनी वॉइस साउंड जो उसके लिए ही बिकता ज्यादा, सुजुकी शोगन, सुजुकी शॉलिन, मैक्स 100R। उसके अलावा ESD, ये भी टू स्ट्रोक था। इन सबको बैन करने की बात कही गई है। दोस्तों हाल में नहीं, ये काफी पहले ही क्लियर हो गया था, इसीलिए गवर्नमेंट इसको बंद किया गया था। जो टू स्ट्रोक इंजन थे, जो ये इनकी जो स्पेसिफिकेशन, इनकी जो ओवरऑल ये इनकी जो बड़े कमजोर ये थे, इनकी परफॉर्मेंस बहुत कम थी ये बड़े। और इनमें सबसे बड़ा दिक्कत ये थी कि इवन एक जो छोटा स्कूटर का जो टू स्ट्रोक इंजन था वो एक ट्रक के बराबर हार्मफुल गैसेस प्रोड्यूस कर रहा था। इस हद तक ये नुकसानदायक थे इंजन, इसलिए इनको बंद करके टू स्ट्रोक ये आगे शुरू किया, जिसको काफी पुराना हो गया। बट आज भी लाखों के अमाउंट में भारत में अगर हम बात करें वर्ल्ड वाइड, तो आज भी भारत सबसे ऊपर है, जिस पर आज भी टू स्ट्रोक गाड़ियां सड़क पर चल रही हैं और इन हार्मफुल गैसों को बढ़ा रही हैं, जिसकी वजह से ओवरऑल इतना ज्यादा पोल्यूशन हो गया कि सांस लेना भी मुश्किल हो गया है। ये सब दोस्तों बाइक की बात। के अगर हम ऑटोज की बात करें, जो ऑटो रिक्शा थे पुराना, उनको भी चेंज करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तकरीबन कई सालों से एक सब्सिडी प्लान चला रही है कि अगर आप अपना पुराना ऑटो स्क्रैप करके नया लेते हो, चाहे वो पेट्रोल हो या CNG या LPG, तो 30,000 तक की सब्सिडी आपको दी जा रही थी। उसके लिए कंडीशन ये थी कि आपको जो कंपनी के जो फिक्स किए हुए थे स्क्रैप डीलर, उनके पास जाकर आपने अपना स्कूटर, अपना जो भी आपका ऑटो रिक्शा था उसको देना था। स्क्रैप होने के बाद जब उसने आपको NOC प्रोवाइड करनी थी, वो NOC अपने डिपार्टमेंट में जमा करनी थी, साथ में अपना डिटेल और अकाउंट नंबर सब उसको देना था। तो उसको उस टाइम बाद वही अमाउंट सीधा आपके अकाउंट में आ जाना था, 30,000। बट जो ऑटोज वाले थे उनका कहना था कि 30,000 का जो सब्सिडी है बहुत कम है, क्योंकि नया ऑटो एक तकरीबन 2.25 लाख से ऊपर ही अमाउंट पड़ता है, 80, 90 का पड़ता है। तो ऐसे में 30,000 देकर एक अलग से 1.5 लाख अरेंज करना उनके लिए मुश्किल है। कुछ हद तक वो ठीक भी है, बट दोस्तों अगर हमने अपने बच्चों को एक साफ हवा देनी है तो ये सब तो हमें थोड़ा सा करना पड़ेगा। मिलजुल कर ये सब जो दिखते हैं सब सॉर्ट आउट करनी पड़ेंगी। गवर्नमेंट जितना कर सकती थी उन्होंने किया है, बाकी हमने देखना है कि हम हमारे लिए क्या है ठीक है आगे चलकर। दोस्तों ये थी आज की अपडेट। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल आइकन बटन को भी जरूर दबाएं। धन्यवाद दोस्तों मुझे सुनने के लिए।